हेल्दी रहने के लिए अच्छे स्नैकिंग ऑप्शंस आपको चुनने चाहिए। रिसेंटली आई गॉट पार्सल फ्रॉम चाय वाला। ये चेक करते हैं इसमें क्या क्या है। तो आई गॉट दिस क्रीम रोल जो कि बहुत अच्छा ऑप्शन है स्नैकिंग के लिए। इसके अलावा ये चिक्की मुझे मिली है। प्रीमियम असम टी जो कि रेगुलर टी है हमारी, वो मुझे इसमें मिली है। इसके अलावा ये फ्लेवर्ड टीज आपको मिलती हैं जो आप ट्राई आउट कर सकते हैं अगर आप फ्लेवर्ड टी के फैन हैं तो। इसके अलावा खाखरा मुझे इसमें मिला है, ये भी आपको अलग अलग फ्लेवर्स में मिलता है। इसके अलावा ये देखिए पीनट है और चाय बिस्किट्स आपको मिलते हैं। तो ये सारे हेल्दी ऑप्शंस आप ट्राई आउट कर सकते हैं और चाय वाला को कांटेक्ट कर सकते हैं।